जुजुत्सु काइसेन के इस पिटीशन को ऑलमोस्ट 1 लाख लोगों ने साइन कर दिया और ये सब चाहते हैं कि हकारी के डांस के टाइम टू का डोंग का सॉन्ग प्ले हो। लेकिन पता है क्या, अगर ये पिटीशन 1 लाख की जगह 10 लाख भी हो जाए तो भी ये वाला सॉन्ग प्ले नहीं होने वाला। I mean, हम सब ने ये सॉन्ग इतनी बार सुन लिया कि ये पूरी हकारी वाली वाइब देता है। पर मापा वाले ये सॉन्ग यूज क्यों करेंगे जब मांगा में ऑलरेडी हकारी के जैकपॉट के लिए सॉन्ग लिखा हुआ है। इस सॉन्ग का नाम है एडमायरिंग यू बाय प्राइवेट प्योर लव ट्रेन, जिसकी इवन लिरिक्स तक मांगा में दिखाई है। ऑल्सो ये सॉन्ग अभी तक पब्लिक नहीं हुआ है एंड ये एक्सक्लूसिवली हकारी के जैकपॉट के टाइम यूज करा जाएगा, जिसका रन टाइम भी 4 मिनट 11 सेकंड होने वाला है। लेकिन फिर भी मान लो अगर मापा वाले इस पिटीशन के चलते टू का डोंग का यूज करते हैं तो आगे और पिटीशन बनने लगेंगे, जो ऑलरेडी बन भी चुके हैं, जैसे गोजो वैसे सुकुना की फाइट के लिए जूदास सॉन्ग का यूज। जिसके चलते ये एक बड़ा रीजन बन जाता है कि क्यों इन पिटीशन से कुछ नहीं होने वाला। जो मांगा में लिखा है ये वही यूज करेंगे।